एक छोटी सी चिड़िया रोज नदी से एक एक बूंद पानी सूखे पेड़ पर डालती थी। सब उसे देखकर हंसते थे। इतनी सी बूंद से क्या होगा? लेकिन चिड़िया हार नहीं मानती। कई दिन बीते, बादल आए, बारिश हुई और सूखा पेड़ हरा भरा हो गया। तब सब समझ गए कि छोटी कोशिश भी अगर लगातार की जाए तो बड़ा बदलाव ला सकती है।